हेलो मिस्टर पारस जी, माता रानी की कृपा से आपके चाहने वाले कॉल किए हैं। पारस सर प्लीज पिकअप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है पारस सर। हेलो मिस्टर प्लीज पिकअप द कॉल। मिस्टर पारस योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे मिस्टर पारस, प्लीज जल्दी से अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगा। प्लीज पिकअप द कॉल।